देखो गाइस ट्यूबवेल के मन चेक करा पानी है कोई नहीं। और मेरी आवाज भी देखो गुंज की आवे। दक्ष का पापा हवन दक्षो हवन फोन गया चालू। पानी की आवाज ही आई ना। ये क्या आवाज आई? पानी की आवाज आई। हमारा फोन पर जा जाते मन गिफ्ट कर दियो नहीं वो फोन।